आज हम आपको एक बच्चों का सिरप जिसका नाम है एमरॉक्स एलएस जूनियर और यह बनाता है लीफोर्ड कंपनी। और बाकी आपको पता है इसमें होता है लीवोसल्ब्यूटामॉल, एम्ब्रोक्सल, हाइड्रोक्लोराइड और गुआपिनसिन। और इसका मार्केट प्राइस आपको दिख रहा होगा 75 रुपये है और एक्सपायरी आपको दिसंबर 26 तक दिख रहा होगा। और लीफोर्ड हेल्थ केयर बनाता है इसको। और इसमें आपको दिख रहा होगा कि लीवोसल्ब्यूटामॉल 0.5 mg, एम्ब्रोक्सिल हाइड्रोक्लोराइड 15 mg और गुआपिनसिन 50 mg होता है। और इसको डॉक्टर की सलाह पर लेना पड़ता है। और इसका यूज इसमें होता है जो लीवोसल्ब्यूटामॉल है, यह मांसपेशियों को आराम देता है, जिससे कि आपको जो खांसी हो रही मांसपेशियों को आराम मिलेगा तो आपको सांस लेने में भी दिक्कत कम होगी बच्चों में। एम्ब्रोक्सल हाइड्रोक्लोराइड क्या है, एक बलगम को पतला करता है। और गुआपिनसिन या एक्सपेक्टोरेंट है जो बलगम को बाहर निकालने का काम करता है। जैसे किसी का बच्चा 5 साल का, उसे 5 ml सुबह शाम देना पड़ता है। और 10 साल का 10 ml दें। और 7-8 साल का 7-8 ml के आसपास आप सुबह शाम दे सकते हैं। बाकी आप इसको ले सकते हैं बच्चों में। और डोज आपको बता दिया हमने, बाकी साइड इफ़ेक्ट नॉर्मल होते हैं। और बाकी आप इसको सुबह शाम दें और ज़रूर आराम मिलेगा।